लिटिल कस्टम्स चैनल पर आप लोगों को स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो है हमारा जानी पहचानी सी बाइक बजाज डोमिनार BS6 वाला मॉडल, UG मॉडल BS6। तो ये वाला मॉडल पर हमेशा ऐसा प्रॉब्लम आता है, सभी जिसका ये वाला ओनर है बाइक का, सभी ओनर ऐसा वाला प्रॉब्लम का फेस किया हुआ है मेरे हिसाब से। तो इस बाइक पर एक नॉइस आ गया, इंजन का बुरा नॉइस। तो कस्टमर ने बहुत सारी जगह दिखाने के बाद उसने बोला पिस्टन का प्रॉब्लम, क्रैंक का प्रॉब्लम, हिट का प्रॉब्लम। तो वो मेरे पास भी आया, तो मैंने देखा एक छोटा सा प्रॉब्लम। अगर ऐसा वाला प्रॉब्लम आपका भी हो तो आप भी ऐसा छोटा वाला प्रॉब्लम को हमेशा सॉल्यूशन कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं दिखाऊंगा ये वाला बाइक का जो नॉइस है, वो क्रिटिकल नॉइस पैदा हो रहा है। तो देखो आप, मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। आप मैं फोन पर आप लोगों को नॉइस सुनाऊंगा थोड़ा सा हेडफोन के सहारे। आप देखो, मैं अभी स्टार्ट करने वाला हूँ, इंजन का नॉइस देखो। आप लोग भी सुन लिया इसका घटिया जैसे आवाज़ इंजन का। तो सबसे पहले हम जैसे टेक्नीशियन को एक चीज़ ध्यान में रखना चाहिए, आवाज़ जैसा वैसा भी हो, हमको अपने तरीक़ों से हमको नाप कर इसको सॉल्यूशन करना चाहिए। तो मेरा हिसाब से छोटा सा प्रॉब्लम की वजह से ऐसा वाला नॉइस आ गया इस बाइक पर। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा मेरे हिसाब से। तो इसको मैं सबसे पहले पेरोक्स स्टैंड पर दूंगा। उसके बाद इसका जो मेन पार्ट जिसकी वजह से ऐसा वाला प्रॉब्लम आ रहा है उसको मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कौन सा वाला चीज़ है वो। तो आप लोग ये वाला वीडियो देखने के लिए एंजॉय करो, और ये वाला वीडियो मैं अपने टाइम लैप्स पर आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलो देखने के लिए जारी रहो। पहले आपको 2-3 चीज़ का ध्यान में रखना चाहिए कोई भी काम करने से पहले। ये डोमिनार 400 या ड्यूक 200 ऐसा वाला मॉडल के लिए डोमिनार 250, क्योंकि इसका एक डिज़ाइन में प्रॉब्लम है। वो वाला क्या प्रॉब्लम है मैंने पिछले वाले वीडियो पर भी मैंने बताया था, और मैंने एक मॉडिफाई भी किया था एक ड्यूक 200 पर। मेरा
जो पिछले वाले वीडियो लिस्ट है उसमें जाके आपको मिल जाएगा, वो भी मैं अपना डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। क्या प्रॉब्लम है, एक सिंपल सी टेक्नोलॉजी कंपनी ने नहीं की, कैसा डिज़ाइन आ रही है मेरे हिसाब से। इसका इंजन का टाइप कैसा है, DOHC सिंगल ओवरहेड, डबल ओवरहेड कैन सिंगल सिलेंडर, DOHC डबल ओवरहेड कैन सिंगल सिलेंडर। तो डबल ओवरहेड के अंदर ठंडा होता है, V टाइप का टाइमिंग चल रहा है। तो इसको हमको TDC यानी टॉप डेड सेंटर पर इसको लाना पड़ेगा। तो TDC इंजन का दोनों तरफ से होता है, दो टाइप का होता है, एक कॉम्प्रेशन TDC, एक एग्जॉस्ट TDC। जो कॉम्प्रेशन TDC है उसमें दोनों भाग क्लोजिंग पोजीशन पर रहता है, और जो एग्जॉस्ट TDC रहता है, जो एग्जॉस्ट भाग ओपन पोजीशन पर रहता है, इनलेट भाग क्लोजिंग पोजीशन पर रहता है। थोड़ा बहुत वो जो स्कैवेंजिंग कहता है, वो ऑटोमोबाइल का चैप्टर है। तो हमको क्या करना चाहिए, टॉप पर इसको पिस्टन के टॉप पर हमको रखना चाहिए। अगर टॉप पर रखेंगे तो हमको मार्क को तो हमको समझना पड़ेगा कौन सा वाला पोजीशन से हमको मार्क करना पड़ेगा, यानी मैग्नेट को मूव करना पड़ेगा या क्लच GPD को मूव करना पड़ेगा। तो मैग्नेट को मूव करने के लिए डिजाइन ने इधर बीच कुछ भी नहीं डाला, देखो बेकार के स्टिकर डाला दिया है, बाजार का स्टिकर चिपका दिया। तो इसको हम मैग्नेट को नहीं घुमा पाएंगे। अगर मैग्नेट को घुमाएंगे तो मैग्नेट का जो मार्क है उसको हम देख कर, मैग्नेट का ये जो मार्क है इसको खोल कर घुमाएंगे तो फिर इसको लगाएंगे, उसका एरो मार्क हमको P का जो मार्क है उसको हमको देखना पड़ेगा। तो हमको क्या करना चाहिए, इस बाइक के लिए इस ओपन मार्क को ओपन कर लेना चाहिए सबसे पहले, नंबर 1। नंबर 2, क्लच कवर को, क्लच जो कवर है, क्लच कवर को हमको ओपन करना चाहिए। क्लच कवर को ओपन करके हमको GPD को मूव करके, क्लॉकवाइज मूव करके टॉप पोजीशन पर रखना चाहिए। उसके बाद हमको ये वाला मार्क से भी हमको नाप लेना चाहिए टॉप पर है या नहीं। उसके बाद हमको लास्ट जो पोजीशन है, इसको हेड पोजीशन, हेड कवर को ओपन करके जो LIC की तरह कैम होता है, जो हेड के साथ जो दोनों T मार्क आपके साइड रहेगा और दोनों कैम का जो मार्क है वो अपना बॉडी के साथ रहेगा, वो वाला है या उसको भी हमको देखना पड़ेगा। तो ऐसा वाला मार्क तीनों चीज को हमको देखना पड़ेगा, तब हमका कॉम्प्रेशन TDC पर इंजन का पोजीशन होगा। तो कॉम्प्रेशन पोजीशन पर लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, टाइम लेवल्स पर मैंने आप लोगों को दिखाया, इंजन जो फ्यूल टैंक, बॉडी कवर, इंजन ऑयल को ड्रेन करना पड़ेगा, ऐसा वाला काम हमको करना पड़ेगा। क्योंकि और इसका जो हेड कवर के एरिया पर बहुत डस्ट रहता है, इधर बहुत डस्टी रहता है, उसको भी हमको क्लीन करना पड़ेगा। क्योंकि जब भी आप कोई भी काम करो तो इसको चारों बोल्ट को ओपन करके जब भी हेड कवर को हम ओपन करेंगे तो इसका बाहर का डस्ट अंदर की तरफ चला जाएगा। तो नहीं जाने के लिए हमको सबसे पहले आराम से इसको पोंछ लेना चाहिए, साफ कॉटन की कपड़े से इसको साफ कर लेना चाहिए। और दोस्तों मेरा इधर वॉशिंग पंप खराब होने की वजह से मैं इसको वॉशिंग नहीं कर पाया, तो ये भी मैं अपने वीडियो में बता रहा हूँ। एक्चुअली कोई भी इंजन का काम करना है, कोई भी बाइक का छोटा मोटा काम, तो हमेशा बाइक को क्लीन कर लेना चाहिए। लेकिन अब मेरा मोटर खराब होने की वजह से मैं क्लीन नहीं कर पाया, तो अपने हाथों से इसको अच्छी तरह से क्लीन कर रहा हूँ। तो मेरा ये वाला ट्रिक्स आप भी अपना काम पर अप्लाई करें। मेरा ये वीडियो छोटा बहुत क्लिप देने का वजह ये है, आपको भी नॉलेज होना चाहिए। तो क्या डिज़ाइन में कौन सा वाला डिज़ाइन में फॉल्टी डिज़ाइन है, अगर एक बोल्ट कर देता तो ऐसा वाला हमको ओपन करने की कोई भी जरूरत नहीं रहेगा। क्लास कवर ओपन, मैग्नेट कवर को ओपन, सिर्फ और सिर्फ हमको हेड पोजीशन को ओपन करके TDC मार्क देख लेना चाहिए। उसके बाद हमको टेंशनल को निकाल लेना चाहिए, ठीक है। तो टेंशनल को अगर हम TDC मार्क नहीं करके निकलाया तो क्या होगा, वो कैम है ना DOHC डबल का एक कैम इनलेट अदरवाइज एक बुक कर लेगा, तो आपका पूरा टाइमिंग निकल जाएगा। आपको उसको सेटिंग करने के लिए फिर से आपको इंजन को पूरा ओपन करके फिर उसे सेटिंग करना पड़ेगा। तो ऐसा वाला प्रॉब्लम बहुत सारे कस्टमर फेस करते हैं, बहुत सारे टेक्नीशियन फेस करते हैं। तो हमेशा ये याद रहे, कोई भी इंजन का टेंशनल निकालूँ या कोई भी काम करूँ, हमको इंजन टॉप पोजीशन पर ही करना चाहिए। और टॉप पोजीशन करने के लिए हमको क्या करना चाहिए, क्लच कवर को ओपन करो, मैग्नेट टॉप TDC मार्क एरिया को ओपन करो, क्लच कवर को अच्छे से साफ करो, हेड एरिया को अच्छे से साफ करो, हेड कवर को ओपन करो, फिर उसको सेटिंग करके फिर लगाओ और एडहेसिव के साथ C-bond, RC-bond और अकॉर्डिंग टू टाइटनिंग टॉर्क हेल्थ के साथ उसको सेटिंग करो, ठीक है। तो चलो टाइम लैप्स को एंजॉय करो।
खोल दी और जो जीपीडी है उसको टाइमिंग मार्क पर कर दी। इधर भी मैग्नेट का जो टाइमिंग है उसको भी टी का मार्क सही है, इधर भी टी का मार्क सही है देखो। और मैंने हेड कवर खोली और इंजीनियर ने ऐसा डिज़ाइन किया, घटिया इंजीनियर क्या बोलूँ, उसका जो कैम शाफ्ट है राइट साइड वाला उसका टाइम भी मार्क भी सही है। मैंने इधर से बहुत परेशानी चलने के बाद मुझे दिखा, तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाऊंगा तो कैमरा इधर साइड पर नहीं आएगा। तो क्योंकि हमको पता है जो BOSC कैम है उसका पॉलिसी कैसा LIC की तरह जो कैम है उसको देख के हमें पता चलेगा। देखो ऐसा देखो टाइमिंग चेन की तरफ जो इनलेट कैम 1 कैम लोब्स, एग्जॉस्ट इनलेट कैम लोब्स 2, एग्जॉस्ट कैम लोब्स 1, एग्जॉस्ट कैम लोब 2। एग्जॉस्ट कैम लोब 1 पर डिकम्प्रेशन लीवर रहता है। मैंने हेड कवर इसलिए खोली, दोनों रीज़न है। मैंने हेड कवर ओपन करने का 2 रीज़न है। पहला रीज़न मैंने डिकॉम्प लीवर है उसको भी मैं चेक कर लूँगा ये सही है, नंबर 1। और नंबर 2 इसका कैसे, इसका फ्रिक्शन की वजह से या ऑयल सप्लीमेंट ऑयल सम डैमेज हुआ है नहीं, डाई है, ये सब हमको ओपन करने से ही पता चलेगा। तो सबसे पहले आप हेड कवर को ओपन करो, कोई भी रीज़न हो। मैंने इसलिए बोला आप अगर चेन टेक्नीशियन हो आपको भी पता चलेगा टेंशनर की वजह से हो रहा है, सही है। लेकिन उसको ओपन करने के लिए ये वाला ट्रिक्स आपको जरूर फॉलो करना पड़ेगा। अदरवाइज आपने टेंशनर खोल दी लेकिन हेड को चेक नहीं किया, ऑयल पास नहीं हो रहा है, आपको नहीं दिखा, तो फिर इंजन डैमेज होने के चांसेस रहेगा। मैंने इस वीडियो इसलिए बना ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ आपको जानकारी में आ जाए। तो मैंने हेड कवर ओपन करके देखिए हेड ऑयल पासिंग सही तरह से हो रहा है, कैम लोब्स भी सही है, मार्क भी सही है और डिकॉम्प लीवर भी सही है, ठीक है। तो मैं और एक चीज़ जो देखो टाइमिंग चेन को मैं हाथ से हिला रहा हूँ, देखो टाइमिंग टेंशनर को मैंने लोड रिलीज नहीं की तो भी देखो ये हिल रहा है। इसका मतलब इसका टाइमिंग चेन को चेंज करना पड़ेगा, टेंशनर को भी चेंज करना पड़ेगा, टाइमिंग पैड को भी चेंज करना पड़ेगा, इंक्लूडिंग इसको चेंज करने से नया वाला जोड़ोगे तो सही आप एक नया की तरह आवाज़ आ जाएगा। तो लेकिन आपको ये सब करने की कोई भी ज़रूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ टेंशनर को ओपन करो और टेंशनर को जो एडजस्ट है उसको थोड़ा सा आगे की तरफ ले जाओ, उसका जो रिलीजिंग टेप है उसको कट करके, उसके बाद आप फिर से लगाओ, देखो साउंड नया जैसा हो जाएगा। आप ये चेक कर सकते हो, अगर नहीं हुआ तो फिर आप टोटल सेटअप चेंज करो। पहले ये वाला छोटा चीज़ आप करके देखो, क्योंकि टेंशनर का प्राइस और टाइमिंग का प्राइस लैक ऑफ स्पेयर पार्ट्स की वजह से पूरा ओपन करना पड़ेगा, पूरा उतरना पड़ेगा, ऐसा वाला प्रॉब्लम रहता है। तो ये छोटा सा टिप्स आप भी अप्लाई करो। तो कैसे मैं करता हूँ, तो फ्रेंड्स ये है वो टेंशनर। तो टेंशनर का मैंने एक 220 का वीडियो मैंने डाला था, उस पर मैंने क्या बताया था, टेंशनर का जो ये स्टील का टेप है इसको आप काट करके लोड को बढ़ा सकते हो। लॉक किया, ये जो इसका एक्स्ट्रा रिलीजिंग टेप है इसको आप कट कर लो, कट करके फिर इसको लगाओ। और इससे भी नहीं हुआ तो इसके सर के ऊपर थोड़ा सा वॉशर वेल्डिंग कर लो, तो इसमें 10 रुपये आपको खर्चा आएगा वेल्डिंग करके, फिर इसको सेटिंग कर दो। और मैं सेटिंग करने के बाद मैं गारंटी देता हूँ इसका नॉइस पहले जैसा हो जाएगा। ये है वो एक्स्ट्रा जो लोड, इसको आप कट कर दो, क्योंकि अभी स्पेयर पार्ट्स के मकान पर ये वाला टेंशनर मौजूद नहीं है, तो इसलिए मैंने इसको ऐसा वाला मॉडिफाई किया। तो भी चलेगा, अगर परचेस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं। तो ठीक है, ये हो गया नंबर 1 स्टेप। और नंबर 2 स्टेप, ये नट इससे भी पतले, इसको ग्राइंडिंग कर लेंगे थोड़ा सा, इस पर हम वेल्डिंग कर देंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि अगर ज़्यादा दोगे तो ज़्यादा टाइट होने की वजह से कैम्प पर प्रेशर आएगा। तो थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा इसको हल्के से मैं दिखाने के लिए वाला, एक्चुअली ये वाला नहीं दूंगा, थोड़ा सा वॉशर दूंगा। वेल्डिंग करने के बाद मैं दिखाऊंगा कौन सा वाला दिया। थोड़ा सा आप इस सर पर गैस वेल्डिंग, गैस नॉट वेल्डिंग, आर्गन नॉट आर्गन, टीग में वेल्डिंग रहता है वो वाला नहीं, ऑक्सीजन के साथ जो होता है गैस वेल्डिंग वो वाला, उसके सहारे से आप थोड़ा सा वेल्डिंग करके फिर इसको लगा दो। और लगाने के बाद आपका ये वाला नॉइस खत्म हो जाएगा, थोड़ा सा ठीक से छोटा सा। तो चलो कीप वॉचिंग, इसको सेटिंग करने तक और साउंड देखने तक। तो लैबलेस का एंजॉय लो।
फाइनली हमने सारे चीज को जोड़ दी। अब हम सिर्फ स्टार्ट देंगे और नॉइस को सुनेंगे। जो पहले वाला जो टूट जाने की इंजन का ऐसा आवाज था, कटा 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 ऐसा आवाज, तो अब वो नहीं होगा। एक्चुअली इसका गाइड का भी साउंड है थोड़ा सा, लेकिन ये नेचुरल है। और भी आगे जाएगा तो हेड को थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, हेड गाइड को भी चेंज करना पड़ेगा, वो सेकंड पार्ट। लेकिन जो टाइमिंग चेंज का टेंशन है का जो नॉइस था कटा कटा मैंने पहले सुना था, वो वाला सब साउंड मैं सुना रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनो। अलग सी आवाज नॉइस आ रहा है, टक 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 टक। एक्चुअली दोनों तरफ से आता है, क्योंकि आइडलिंग पर ओडिकॉम लीवर हिलने से एक्चुअली इसका एक नॉइस होता है, नेचुरल नॉइस। और ज्यादा नॉइस है उसका गाइड, उसे एग्जॉस्ट और इनलेट का गाइड का फ्री गैप होने से ऐसा नॉइस होता है। लेकिन इस गाइड को चेंज करने के लिए आपको कंप्लीट हेड चेंज करना पड़ेगा शोरूम पर। इसका वारंटी लिमिट पार हो गया, तो अभी इसको लेथ के सहारे गाइड दोबारा इसको जोड़ना पड़ेगा, इंक्लूडिंग भाल्व के साथ। फिर इसको सेटिंग करना है और टाइमिंग चेंज सेटअप जब इंजन उतरेंगे तो उसको दोबारा सेटिंग करके कॉम्पैक्ट करके इंजन को सिम नाप कर इसको कॉम्पैक्ट करके इंजन पर जोड़ दूंगा, नया जैसा साउंड हो जाएगा। तो लेकिन जो टूटने का चांसेस था पहले वाला टेंशन और डैमेज होने की वजह से, वो अब नहीं है। और एक बार इंजन ऑयल मुझे 900 ml निकले इस बाइक से, क्योंकि एवरी 1000 किलोमीटर पर 50 ml करके टॉप अप करना चाहिए। एवरी कोई भी ऐसा बाइक हो जिसका शॉर्ट स्ट्रोक सिलेंडर हो, बजाज का रिकमेंडेशन है, लेकिन कस्टमर ने नहीं किया। इसका एक रीजन है, इसी रीजन से भी इंजन का कंपोनेंट्स डैमेज होता है। तो आपका भी अगर डोमिनार हो, ड्यूक हो, कोई भी बाइक हो, हर 1000 किलोमीटर चलने के बाद 50 ml तक टॉप अप करो, ठीक है। और इससे 911 यानी 1 लीटर भी नहीं निकला इधर से, और भी हमें नया वाला इंजन ऑयल डालना पड़ा, इधर नया वाला मोतुल के 1 लीटर और भी डालना पड़ा 800 ml, तो 1750 ml इसका क्वांटिटी है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है मेरा ये छोटा वाला ट्रिक्स वाला वीडियो आप लोगों के समझ में आएंगे। और अगर नहीं भी आए तो मेरा डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ नंबर पर मुझे कॉल करो, कोई भी क्वारीज हो, मैं कोशिश करूँगा तुम्हें हेल्प करने के लिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और आगे और भी ऐसा वाला टेक्निकल वीडियो आने वाला है। तो आज के लिए इतना ही, बाय। एबिलिटी कस्टम चैनल पर जारी रहो।